हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल नेहास किचन। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ रेस्टोरेंट स्टाइल शाही पनीर की रेसिपी। इसमें मैं आपको एक सीक्रेट टिप्स बताऊंगी, शायद ही आपको किसी ने भी नहीं बताई होगी। शाही पनीर को बनाना बेहद आसान है, इसके वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ हमने कुकर लिया है, इसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून ऑयल। यहाँ हमने 300 ग्राम प्याज लिए है, जिन्हें हमने स्लाइस में कट कर लिया है और ये भी हम इसमें डाल देंगे। प्याज को करेंगे मिक्स। अब हम डालेंगे 300 ग्राम टमाटर, जिन्हें हमने मोटा मोटा कट कर लिया है, ये भी डाल देंगे। अब हम डालेंगे इसमें 20 से 25 काजू, 1 टेबल स्पून वाटरमेलन सीड्स, जिन्हें हम तरबूज की ग्रेवी कहते हैं। अब हम इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून चॉप किया हुआ अदरक, 7 से 8 कलियां लहसुन की, थोड़े से हरे धनिया के डंठल और थोड़ा सा डालेंगे नमक और इन सबको मिला देंगे। टमाटर पानी छोड़ता है, इसलिए हम थोड़ा सा ही पानी डालेंगे और इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर पकने देंगे 3 से 4 सीटी आने तक, या जब तक ये टमाटर गल ना जाए। 3 से 4 सीटी आ गई हैं। अब कुकर को खोल लेंगे। ये देखिए टमाटर और प्याज गल गए हैं। आप देख सकते हैं टमाटर ने कितना पानी छोड़ दिया है। अब हम इन सबको एक बड़े बाउल में निकाल लेंगे, जिससे ये जल्दी ठंडा हो जाए। ये देखिए प्याज और टमाटर ठंडे हो गए हैं। अब हम लेंगे ग्राइंडर जार और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। प्याज और टमाटर का जो पानी है वो भी हम इसी में डाल देंगे और पेस्ट बना लेंगे। यहाँ हमने ली है कढ़ाई, इसमें डालेंगे हाफ कप सरसों ऑयल। ऑयल को हम गरम होने देंगे। यहाँ पर आप रिफाइंड या बटर का भी यूज कर सकते हैं। अब हम डालेंगे 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भून लेंगे अच्छे से 1 से 2 मिनट के लिए, या जब तक इसके कच्चेपन की नहीं निकल जाती। अब हम डालेंगे इसमें 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून कश्मीरी मिर्च पाउडर। कश्मीरी मिर्च पाउडर तीखी नहीं होती, बस उससे अच्छा कलर आ जाता है। अब हम डालेंगे 2 टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। इन सबको अच्छे से भून लेंगे। शाही पनीर में हल्दी का यूज नहीं होता है। मसाले अच्छे से भून गए हैं। अब हम डालेंगे काजू और प्याज और टमाटर का पेस्ट और अब हम मिला देंगे मसालों में। कवर करके लो फ्लेम पर 2 से 3 मिनट तक हम पकाएंगे। हमें अभी मसाला भूनना नहीं है, क्योंकि हम शाही पनीर में एक ट्विस्ट देंगे। शाही पनीर को रेस्टोरेंट जैसा बनाएंगे, तो मैं सेम ऐसा ही बताऊंगी। रेसिपी पूरा देखिएगा। अब हम डालते हैं इसमें सीक्रेट चीज। यहाँ हम लेंगे तड़का पैन, इसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून देसी घी। आप बटर भी डाल सकते हैं। इसमें डालेंगे 1 तेज पत्ता, 2 दालचीनी के टुकड़े, 4 से 5 छोटी इलायची और इनका फ्लेवर आने देंगे घी में। ये स्टेप जरूर करिएगा, रेस्टोरेंट में भी ऐसे ही करते हैं, कोई नहीं बताएगा आपको ये ट्रिक। इस शाही पनीर में ज्यादा खड़े मसाले नहीं डालते हैं। ये खड़े मसाले हम शुरू में भी डाल सकते हैं, लेकिन वो टेस्ट नहीं आता जो रेस्टोरेंट में आता है। मसालों का फ्लेवर आ गया है घी में। अब हम ये ग्रेवी में डाल देंगे। ग्रेवी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे लो फ्लेम पर भून लेंगे। ये देखिएगा मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है। मसाले में से भी अच्छी खुशबू आ रही है। मसाला भी हमारा अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे पनीर के पीस। यहाँ हमने 400 ग्राम पनीर लिया है और इसे इस साइज में हमने कट कर लिया है। अब हम ये पनीर ग्रेवी में डाल देंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। यहाँ आप पानी अपने अनुसार डाल सकते हैं, जितनी आपको थिक या पतली रखनी है ग्रेवी, लेकिन हम रेस्टोरेंट स्टाइल बना रहे हैं तो मैं थिक ही रखूंगी। शाही पनीर में पनीर को फ्राई नहीं किया जाता, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। अब मैं इसमें डालूंगी रोस्ट की हुई हाफ टी स्पून मेथी। इसे हम हाथों से इस तरह से क्रश करके डाल देंगे।
थोड़ी सी इसमें डालेंगे 4 टेबल स्पून के करीब क्रीम। यहाँ मैं क्रीम इसलिए डाल रही हूँ, इसमें अच्छी रिचनेस आए। आप घर की मलाई भी ले सकते हैं और इसे हम मिला देंगे। ये हो गया है हमारा शाही पनीर तैयार। बहुत ही टेस्टी बना है, बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। आप जरूर बनाइएगा इस मेथड से शाही पनीर को। आपके भी घर में उंगलियां सब चाटते रह जाएंगे जब ये शाही पनीर खाएंगे। अब मैं इसे सर्व कर लूंगी। रेस्टोरेंट से भी अच्छा शाही पनीर हो गया है तैयार। और यकीन मानिएगा, एक बार आप खाना शुरू करेंगे ये शाही पनीर तो हाथ भी रोकना मुश्किल हो जाएगा। बहुत ही टेस्टी बना है। और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करिएगा, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और साथ ही में आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए गुड बाय, अपना ख्याल रखिएगा।